अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहेंगे अपने चैनल मुझे वाला क्रिकेट पर। तो ये एक और लंकन बैट हमारे पास आया है और काफ़ी बैड कंडीशन है इसकी। तो इसको भाई ने कहा कि भाई जोड़ना भी है और इसको रिफर्ब भी करना है, न्यू लुक देनी है। तो इंशाल्लाह हम कोशिश पूरी करेंगे कि इसको न्यू लुक भी दें और इसका बैलेंस भी बेहतरीन रहे और भाई को मज़ा भी आए खेलने के। तो तमाम दोस्तों से हर दफ़ा गुजारिश करते हैं कि भाई वीडियो को लाजमी शेयर कर, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है।
दोस्तों बैट रिपेयर होके ये इसकी लुक आई है। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना है और लाइक भी करते जाना साथ साथ।